ऑनलाइन गेमिंग ऐप विंजो पर ईडी की कार्रवाई, विदेशी खातों में भी फंड्स का खुलासा, मनी लॉन्ड्रिंग मामले में किया गिरफ्तार। मुंबई सीलिंग पर भयानक हादसा, कार डिवाइडर से टकराकर बनी आग का गोला, ब्रेक फेल होने की बात आई सामने। बंगाल की खाड़ी में भूकंप के झटके, रेक्टर पैमाने पर 4.0 की तीव्रता दर्ज, कियोस्क बाजार में 151 किलोमीटर झटकाओं के समीप तक। स्काई रूट के इंफिनिटी कैंपस का उद्घाटन, पीएम मोदी आज देश को देंगे बड़ी सौगात। आज 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंस से करेंगे उद्घाटन।